क्या आप अपने घर के लिए एक स्मार्ट, ड्यूरेबल और वाटर एफिशिएंट वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? आज हम IFB 8 kg फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का रिव्यू करेंगे। ये प्रीमियम मशीन अपनी एडवांस्ड AI टेक्नोलॉजी और बेहतरीन फीचर्स के साथ आपके रोजमर्रा के लॉन्ड्री एक्सपीरियंस को पूरी तरह से आसान बना देगी। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड 5 स्टार एफिशिएंसी। ये वॉशिंग मशीन 8 kg कैपेसिटी के साथ आती है, जो मीडियम साइज की फैमिली के लिए एकदम परफेक्ट है। इसकी 5 स्टार एनर्जी रेटिंग इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन बेहद कम करती है। इसमें इको इन्वर्टर मोटर दी गई है जो एकदम साइलेंट ऑपरेशन देती है। शानदार क्लीनिंग के लिए इसमें पावर स्टीम और 9 स्वर्ल वॉश जैसे बेहतरीन फीचर्स मिलते हैं, जो कपड़ों को पूरी तरह से जर्म फ्री बनाते हैं। डीप क्लीन टेक्नोलॉजी एंड 9 स्वर्ल वॉश। कपड़ों की गहराई से सफाई के लिए इसमें IFB डीप क्लीन टेक्नोलॉजी मौजूद है। ये शानदार 9 स्वर्ल वॉश मोशंस का इस्तेमाल करती है, जो कपड़ों को बिल्कुल हैंड वॉश जैसी सुपीरियर क्लीनिंग देते हैं। ये अलग अलग मोशंस के जरिए कपड़ों पर लगा भारी डर्ट आसानी से निकाल देता है। इसके बेहतरीन इस्तेमाल से 40% एनर्जी की बचत होती है और आपके कपड़े 30% ज्यादा लंबे समय तक नए जैसे बने रहते हैं। एडवांस्ड फैब्रिक केयर एंड स्टीम रिफ्रेश। महंगे और नाजुक कपड़ों की बेहतरीन सेफ्टी के लिए इसमें एडवांस्ड फैब्रिक केयर सिस्टम मौजूद है। यह वॉश के दौरान कपड़ों का कलर, शेप और टेक्सचर पूरी तरह प्रोटेक्ट करता है। अगर आपको बिना धोए कपड़ों को तुरंत पहनना है तो इसका खास 30 मिनट स्टीम रिफ्रेश प्रोग्राम आपके बहुत काम आएगा। ये बिना वाटर और डिटर्जेंट के सिर्फ स्टीम का इस्तेमाल करके ओडर हटाकर कपड़ों को एकदम फ्रेश कर देता है। स्मार्ट AI डिटेक्शन एंड वाईफाई कनेक्टिविटी। ये वॉशिंग मशीन पूरी तरह से स्मार्ट कनेक्टिविटी के साथ आती है। आप इसे वाईफाई के जरिए IFB ऐप से कनेक्ट करके एलेक्स या गूगल असिस्टेंट से वॉइस कंट्रोल भी कर सकते हैं। इसका एडवांस्ड AI फीचर कपड़े का वेट और फैब्रिक टाइप खुद डिटेक्ट करता है। ये वॉश साइकिल को बेहतरीन तरीके से ऑप्टिमाइज करता है, जिससे 25% वाटर और 30% टाइम की शानदार सेविंग होती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।